सांगितलं उद्यापासून कुठलाच अधिकार राहत नाही अशा प्रकारची परिस्थिती इतकी अस्थिरता म्हणजे सगळ्या क्षेत्राला स्थिर करण्यासाठी जी माध्यमं आहेत त्या माध्यम क्षेत्रामध्ये इतकी प्रचंड अस्थिरता निर्माण झालेली आहे की त्यासाठी बोलण्यासाठी व्यासपीठ सुद्धा आणि ज्या माध्यमामध्ये आपण काम करतो ज्या क्षेत्रात आपण काम करतो त्या माध्यम संस्थेत काम करतो त्या माध्यम संस्थेमध्ये सुद्धा आपल्या प्रश्नांसाठी काय जागा आहे काय पेस आहे आणि म्हणून मागच्या काही काळामध्ये आर्थिक अनेक पत्रकारांनी पत्रकारांच्या आत्महत्या मात्र कुठल्या पत्रकारात पत्रकारांची ही सगळी पत्रकार समाजातला घटक नाही पत्रकार पत्रकार सुद्धा एक कुटुंबाचा प्रमुख आहे या सगळ्या गोष्टींचा विचार साकार सगळ्या घटकांना न्याय देण्याची भूमिका घेत असत तर पत्रक सरकारने या सुद्धा घटकाला हा सुद्धा समाजातला प्रमुख घटक आहे म्हणून न्याय देणं आवश्यक आहे आणि म्हणून ही यात्रा सांगण्यासाठी दुसरं सरकार ही व्यवस्था आहे आणि ती फक्त मतांच्या गठ्ठ्यांचा विचार करून जर कुठल्याही लक्षकांचे प्रश्न सोडवायचा प्रयत्न करत असेल आता सरकारने अलीकडं लाडकी बहन योजना सरकारने अलीकडं भाऊ योजना बारावीच्या डिप्लोमा तुमच्या बाकी सगळ्यांसाठी योजना चांगली गोष्ट आहे सरकार देत असेल तर त्याचा त्याच्याबद्दल आणत सरकारच्या योजनापर्यंत ज्या घटकापर्यंत पण त्यामध्ये माध्यम हा घटक सरकारला विसर पडले आणि माध्यमातल्या घटकासाठी कुठलीच तरतूद नाही योजना दरवर्षी राज्य सरकार केंद्र सरकार अर्थसंकल्प जे त्या अर्थसंकल्पावर चार चार पान आपण विश्लेषण करतो कोणत्या घटकाला काय मिळालं कोणत्या घटकात

एक दशकाच्या लढ्यानंतर पत्रकार हल्ला विरोधी संरक्षण कायदा बंजूर झाला मात्र त्या कायद्याची अंमलबजावणी होत स्थानिक पात्र त्या कायद्याची अंमलबजावणी पोलीस प्रशासनाकडून होत आणि म्हणून आणि दुसरी मात्र एखाद्या पत्रकाराने बातमी छाप प्रसिद्ध केली किंवा एखाद्या पत्रकार बातमी दाखवली आणि त्याच्यावर आक्षेप घेण्याऐवजी त्या पत्रकारावर थेट फौजदारी गुन्हा दाखल करण्याची प्रथा अलीकडे घडलेले आणि म्हणजे या प्रकारे जर फौजदारी गुन्हे दाखल होत असतील तर पत्रकारांचं मान पत्रकारांचं मॉरल जी पत्रकारांचा कमी आणि म्हणून या क्षेत्रामध्ये निष्ठेने प्रामाणिकपणे काम करणाऱ्या पत्रकारांची संख्या कमी होऊ लागलेली आहे आणि ती जर ओळायची असेल तर पत्रकारांना संरक्षण आवश्यक आहे निर्भीडपणे लिहिण्याचा अधिकार आवश्यक आहे आणि त्यासाठी आपली मागणी ही आहे की पत्रकारांच्या विरोधात जर कंप्लेन आली तक्रार जर आली तर ही तक्रार चौकशीसाठी उपविभागी अधिकारी डिवायस मेदेच्या अधिकाऱ्याकडे दिली जावी आणि त्यांच्या चौकशीनंतर त्या जर तथ्य असेल तर मग कारवाई करावी पत्रकारांचं मनोबल खच्ची करण्यासाठी पत्रकारांना नामावर करण्यासाठी पत्रकारांना आपल्या उद्देशापासून बाजूला करण्यासाठी जर खोट्या तक्रारी करून त्यांना जर अशा प्रकारे आंतरितलं जात असेल तर त्या संदर्भात सरकारने ठोस भूमिका घेणं आवश्यक आणि म्हणून अशा प्रकारे या सगळ्या मागण्या सरकारसमोर चालण्यासाठी आने समाज समर्थन मिला था, था। दिंदी की यात्रा पत्र दी शुरुआती संगठतार या ठिकाण पत्र और पत्र हिंदी भी हमने पहली बार देखी शायद महाराष्ट्र राज्य पत्रकार संघ की ओर से राज्य कमेटी में जो डिसीजन हुआ था उससे दीक्षा भूमि से मंत्रालय तक ये पत्रकार संवाद यात्रा निकलने का तय हुआ और 28 जुलाई को डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर सर ने जिस जगह से दीक्षा ली थी तो वहाँ से ये यात्रा शुरुआत हुई पहले ही दिन वहाँ पे शुरुआत में समाज के जो संगठन हैं अलग अलग जो पचास संगठन राजकीय है सामाजिक है उन्होंने या, वहाँ आके ये समर्थन दिया ये यात्रा का मुख्य उद्देश्य यह है कोरोना के बाद जो न्यूज़पेपर जो अखबार है और मीडिया में काम करने वाले जो मीडियाकर्मी हैं इनके सामने जो कुछ मसले आए हैं और उनके सामने जो कुछ अड़चन आड़, जो निर्माण हो रही है उनके ऊपर सरकार को ये संवाद यात्रा के माध्यम से सरकार के सामने उनकी मांगे रखने का ये उद्देश्य है और इसीलिए समाज के अलग अलग जो संगठन है उनको भी पत्रकारों के मांगों के लिए जागृत करना ये भी उसमें जरूरी है इसीलिए हम सबका समर्थन ले रहे हैं सर इस यात्रा में जो है कुछ राजकीय पक्ष के जो नेता है वो भी सहभागी तो इस पर क्या कहेंगे नहीं हमने तो हम तो यात्रा जो शुरू हुई तो जो लोक प्रतिनिधि है हम सबको सब, सब लोक प्रतिनिधियों का अपना निवेदन दे रहे हैं और उनसे ये मांग कर रहे हैं कि इसको हम आप पाठिंबा दीजिए और सरकार को बोल दीजिए कि ये जल्दी से जल्द इस यात्रा यात्रा की जो मांगे हैं यात्रा में जो मांग रख रहे उन मांगों के ऊपर विचार करें और पत्रकारों को राहत दें इसलिए जो हर कोई पक्षकार हो कोई संगठन का रहो जो भी आते हैं उनका हम स्वागत करते हैं क्योंकि ये यात्रा संवाद है संवाद से है ये कोई आंदोलन नहीं है पहले ये संवाद से चलेगी और इसीलिए सब जो राजनेता है जो आएंगे सबने अभी तो तक तो आज टिंडी में भी यहाँ के सांसद आए थे और कम से कम 20 या 25 लोगों ने अपने जो सांसद है अभी उन्होंने इसमें समर्थन दिया है और आज के सांसद जो भागवत करार है उन्होंने हाउस में इस मुद्दे को उठाने की यहाँ पे आश्वासन दिया सर इसमें डिमांड क्या है डिमांड ये है कि केंद्र सरकार की तरफ एक डिमांड है जो अखबार खरीदता है उन वाचक को उन्होंने जो खरीदार है उसको सालाना इनकम टैक्स में आयकर में पाँच हज़ार की छूट देना यह है क्योंकि ये केंद्र सरकार जो बीमा कंपनियां हैं खासगी बीमा कंपनियां प्राइवेट उन बीमा कंपनियों की पॉलिसी लोगों ने लेना है इसीलिए अलग अलग तरीके से उनको इनकम टैक्स में छूट देती देती है उसी तरह अगर अखबार लेने वालों को इनकम टैक्स में छूट मिली तो लोग अखबार लेंगे अखबार की मांगनी बढ़ेगी मांग बढ़ेगी और अखबार अखबार आर्थिक स्तर पे वो सक्षम हो जाएगा सर उर्दू अखबार की भी दयनीय अवस्था है और उसमें डिजिटल मीडिया को मान्यता मिलना चाहिए ये भी आपको डिमांड रखी है ये सबके लिए उर्दू रहो हिंदी रहो बंगाली रहो कौन सी भाषा का अखबार रहो सब अखबारों के अखबारों के लिए मांग है ये ऐसी एक अखबार के ये एक भाषा के लिए नहीं है सब सब के लिए और डिजिटल में आप जगह जगह पे डिजिटल मीडिया आप लोगों की चॉइस बन गया है डिजिटल मीडिया लोगों की जरूरत बन गया है तो इसीलिए वो भी उसको भी अथॉराइज होना चाहिए इसलिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने उसमें तुरंत एक धोरण जो है पॉलिसी तय होना चाहिए और उसमें डिजिटल मीडिया को भी उन्होंने अथोराइज करना चाहिए ये भी मांग है सर अभी भी पत्रकारों को लेने तो तो का सामना हाँ तो एकडेशन का मैं एक कमेटी का चेयरमैन था पिछले समय तो उस वक़्त मैंने कुछ डिसीजन लिए थे कि तालुका स्तर पे तहसील स्तर पे जो लोग काम करते हैं जिला स्तर पे जो लोग काम करते हैं उनको ये एक्रेडेशन की जरूरत है सबसे इम्पॉर्टेंट क्योंकि एक्रेडेशन से जो शासकीय सुविधा मिलती है तो उससे मिलती है लेकिन एक्रेडेशन देते वक्त जो कोई नियम है तो उसमें तालुका और जिला के स्तर के लोग बैठते ही नहीं हैं तो फिर उसमें अभी सबको मालूम है कि सब मानधन में काम करते हैं और उसमें आठ है उसमें जो नियम है वो नियम है कि तुम पगार का पगार पर्ची दे दो तो कहाँ से लाएंगे वो दूसरी दूसरी बात है उसमें जो अखबार में काम करते वहाँ का सर्टिफिकेट तो होना चाहिए लेकिन दुए में व्यवसाय आपका कोई नहीं होना वो भी उसमें शपथ पत्र देना पड़ता है तो ये जो मांगे हैं तो इससे ये जो उसमें रूल्स है इससे दिक्कत होती है कि स्थानिक स्तर पे वो पूरी नहीं होती और इसीलिए उसको एक्रेडिशन नहीं मिलता तो ये सुलभ होना इसलिए हमने मैंने मैं जब चेयरमैन था तो मैंने डिसीजन लिया था और तालुका तहसील के तौर तहसील के स्तर पे जो काम करते हैं जिला स्तर के अखबार के लोग उनको आकर्षण दिया था उस पर जो सबसे इम्पोर्टेंट कोठा पद्धत है जो कोठा पद्धत से क्या होता है कि जो प्रकाशन स्थल है जहाँ से पब्लिश पब्लिकेशन होता है वहाँ का संपादक कार्यकारी संपादक और वहाँ का उपसंपादक तीन या चार ही मिलते हैं तालुका और जिला के स्तर पे मिलते ही नहीं है इसीलिए उसका कोठा बढ़ाना चाहिए और उसमें जो रूल्स है जो दिक्कतें हैं वो कम करके वो उनको देना चाहिए तो आखिरी सवाल सम्मान योजना का है वरिष्ठ जो पत्रकार है ज्येष्ठ है वो जो, जो, जो तो, तो सम्मान योजना का जो सवाल है वो तो अहम मुद्दा है क्योंकि सरकार ने पत्रकारों की मांगों के बाद ज्येष्ठ पत्रकारों को अभी यहाँ आपने प्रेस में देखा होगा एक ज्येष्ठ पत्रकार ने उन्होंने अपनी वेदना जो है यहाँ प्रकट की और कई जगह बहुत से जगह ऐसे ज्येष्ठ पत्रकार मिले जिन्होंने अपना पूरा जीवन समाज के